नमस्कार, कैसे हैं आप। आज का मेरा विषय है फोनिक्स। आपने ये सुना होगा फोनिक्स शब्द। फोनिक्स का मतलब है जो साउंड्स सिस्टम हम यूज़ करते हैं चिल्ड्रन को, बच्चों को पढ़ाने के लिए। टू लर्न टू रीड दे नीड टू नो द साउंड्स ऑफ ईच एंड एवरी अल्फ़ाबेट, ईच एंड एवरी लेटर। मतलब कि जो भी ABCD वगैरह है वो उनके साउंड्स क्या है, ताकि वो साउंड्स को वो जोड़कर फिर वे शब्द रीड करेंगे। मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ। एक वर्ड है मैट। अब मैट में 3 साउंड्स है। जब बच्चा देखेगा MAT, उसे किस तरह से पढ़ना है, किस तरह से शुरू करना है। सो AT, ये 3 साउंड लेकर उसको जोड़कर फिर वो शब्द पढ़ सकता है। ये सिस्टम हम शुरू करते हैं स्कूल में जब बच्चा 5 या 6 साल का होता है, नर्सरी KG। उसे इंट्रोडक्शन करवाते हैं हम लेटर्स के साथ। अब सारे जो ये लेटर्स होते हैं वो 26 होते हैं, लेकिन ये 26 जो हम कॉन्सोनेंट्स, वावल्स बोलते हैं, ये एक्चुअली 44 साउंड्स बनाते हैं। लेकिन आज के वीडियो में मैं सिर्फ 26 साउंड्स की बात करूंगी। और ये वाला जो वीडियो मैंने 2 पार्ट में बनाया हुआ है। पहले मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाहूँगी साउंड्स के बारे में। उसके बाद जो मैं वीडियो अटैच करूँगी, इसमें मैंने सारे साउंड्स के साथ एक इमेज, जैसे कि ए है तो ए के साथ एप्पल जोड़ा है। ये एक वस्तु इसके साथ क्यों जोड़ना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि बच्चे को रिकॉल करने में, याद करने में कि अच्छा वो साउंड क्या था। मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। अ साउंड, अ रिप्रेजेंट करता है लेटर U, तो हम अ से अम्ब्रेला कह सकते हैं। तो जब हम डिक्टेशन दे या उनको बताएं कि अच्छा फ़न वर्ड आपको स्पेल करना है, तो वो फ़न वर्ड कैसे स्पेल करेंगे, हम उन्हें हेल्प करेंगे, बोलेंगे अगर वो बच्चा अ भूल जाता है और समझो वो ए लिखता है, तो हम उसे समझा सकते हैं, याद दिलाएंगे कि अम्ब्रेला तो उसे जल्दी से याद आ जाएगा, अच्छा अम्ब्रेला मतलब मुझे यू लिखना है, मुझे अ साउंड है, नॉट ए। अब 2-3 बातें ये बहुत ज़रूरी है कि जब ये हम साउंड्स बनाते हैं, दिखाते हैं, ये मिरर रखना इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट, ताकि बच्चा उसको अपने मुंह की तरफ देख सके कि वो साउंड कैसे बन रही है। साउंड्स बनाने के लिए 3 चीज़ें चाहिए होती है, लिप्स, टंग एंड टीथ। एंड सारे वावल साउंड्स ओपन साउंड्स होते हैं। तो आप कोई भी साइज़ का मिरर ले लीजिए और बच्चों को थोड़ा सा ये एक्टिविटी फन लविंग लगे, वो कभी खेलने लग जाएंगे मिरर्स में, मिरर्स के साथ, लेटर्स के साथ। कोई बात नहीं, खेलने दीजिए। जब तक वो एक्सप्लोर नहीं करेंगे, डिस्कवर नहीं करेंगे, उनको वो एक्टिविटी नहीं समझ आएगी। अब 2-4 कॉन्सोनेंट्स है जिसको मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहती हूँ। जैसे कि N है। अब N इज़ नॉट न नहीं है। N का साउंड है न। मेरी टंग ऊपर लग रही है, बिल्कुल पीछे की तरफ, और इट्स नॉट न, बिकॉज न मीन्स न एंड अ। ये 2 साउंड्स का न बनता है। सो व्हेन आई एम सेइंग नट, इट इज न अ ट, नट। इसी तरह इट्स नॉट म, ये म नहीं है, ये है सो ए ठ, ये 3 साउंड्स हैं। ये व नहीं है, ये w है। आई नो जब हम हिंदी में बोलते तो हम हिंदी में व बोलते, लेकिन जब आप ये साउंड्स कराएं, इंग्लिश सिखा रहे हैं, तो आप इसे w कीजिए और मुंह नहीं खोलना है। w साउंड इज जस्ट क्लोज्ड, w, एंड देन यू से w a n, वैन। ये है L। नाउ L अगेन, ये ल नहीं है, ये है l ओ ग, लॉग। ये है S स नहीं है, ये है स, जैसे हम स्नेक का साउंड समझाएंगे। F आप मुंह नहीं खोलेंगे, बंद ही रखना है।
अब जब छोटे बच्चे होते हैं तो मैं क्या करती हूँ, मैं उन्हें थोड़ी सी फ़ोटोज़ दिखाती हूँ, जैसे बिल्ली की फ़ोटो हो गई, एनिमल्स की फ़ोटो हो गई। तो मैं उनको पूछती हूँ कि ये क्या है, तब वो बोलेंगे ये है बिल्ली, कैट। ये नाम है उस जानवर का, लेकिन साउंड क्या है बिल्ली की? म्याऊ। इसी तरह ये सारे आप जब कॉन्सोनेंट्स वावल समझाएं, आप उन्हें कहें कि ये ई है, ये नेम ऑफ द वावल है और साउंड है ए। अब मैंने सारे साउंड्स के साथ एक एक लेटर, एक एक अल्फ़ाबेट जोड़ा हुआ है। आप जो वीडियो देखेंगे, आप इस तरह से मैंने बनाया ताकि आपको ये इंट्रोडक्शन दिखाने की ज़रूरत नहीं है बच्चों को, वो सिर्फ आपके लिए है। आप सिर्फ वो वाला वीडियो ऑन कर दीजिए और हेल्प कीजिए रोज़। अगर आपका बच्चा ये साउंड्स रोज़ प्रैक्टिस करे, मैं 100% गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि उसे स्पेलिंग्स, रीडिंग, डिक्टेशन में कोई परेशानी नहीं होगी। और ये सिस्टम बहुत इजी है, बिकॉज जैसे वो साउंड बोलना है उसे वैसे ही लिखना है, ड, ओ, ग, डॉग, दैट्स इट। साउंड्स इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल हियर दैट द चाइल्ड हैज़ टू लर्न जब उसे रीडिंग शुरू करना है। इंजॉय कीजिए मेरा वीडियो, बार बार देखिए, प्रैक्टिस कीजिए, रोज़ प्रैक्टिस कीजिए, और कोई क्वेश्चंस हो मुझे लिखिए और मुझे फीडबैक दीजिए। और जैसे मैंने ये लेटर्स काटे हुए हैं, इस तरह भी आप लेटर्स काट के प्रैक्टिस कीजिए। आप सिर्फ जब पिक्चर्स के साथ आपके बच्चे को आ जाता है, आप सिर्फ लेटर्स लेंगे और फिर उसे याद दिलाएंगे कि वो सिर्फ साउंड्स प्रैक्टिस करे, बस उसे साउंड्स बोलना है। और ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, ये बस ताकि वो देखे और वो प्रैक्टिस करे। अपने आप को देखेगा और वो बोलेगा ए, तो उसे समझ आ जाएगा कि उसका शेप क्या बन रहा है। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। एप्पल, ए। बॉल, ब। कप, ख। डॉग, ड। एग, ए। फैन, grapes, g. Hat, h. India, a. Jug, j. Kite, k. Lion, l. Monkey, net, orange, o. Parrot, p. Queen, ku. Rat, r. Sun, s. Tree, t. Umbrella, a. Violin, v. Water, woo. Box, x. Yellow, y. Zip, zzz। तो कैसा लगा ये वीडियो? मुझे पूरा विश्वास है कि शायद ये जो साउंड्स हमने प्रैक्टिस की है, ये आपको भी, शायद आपने भी ऐसे नहीं पढ़ा होगा जब आप स्कूल में होंगे तो। लेकिन ज़माना बदल रहा है और हमें भी उसके साथ बदलना है। प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए मेरा वीडियो, और सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ का बटन क्लिक कीजिए, और मेरा पिछला वीडियो देखने के लिए यहाँ का बटन क्लिक कीजिए। धन्यवाद।